मैंने ले लिया अमरूद, इसको धो कर के अच्छे से पोंछ के साफ़ कर ले रही हूँ। इसको भून के बनाएंगे खांसी की दवा। हेलो गाइस, सुन के अजीब लगा होगा ना कि अमरूद से खांसी कैसी ठीक हो सकती है, लेकिन होती है भाई। अमरूद कच्चा खाएंगे तो हो सकता है, लेकिन अमरूद मैं ली हूँ पका और इसको और पकाएंगे आग पे। तो आग पे चलाते हुए उलट पलट कर अच्छे से अमरूद की भुनाई करेंगे। इस तरीके से मैं चाकू में फंसा ली हूँ, अगर आपके पास चिमटा है तो उससे भी भून सकते हैं। तो अमरूद मेरा भून चुका है, थोड़ा देर कर ली हूँ इसको अच्छे से, ठंडा ठंडा हो गया है। तो इसका छिलका सारा लेंगे उतार। खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। भुने हुए अमरूद में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो कि हमारे खांसी जुखाम में राहत दिलाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरे गला कैसे आवाज़ आ रही है, क्योंकि खांसी से थक चुका है। इसलिए मैं अपनी मम्मी यानी नानी की रेसिपी बना के आपको दिखा रही हूँ कि ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आप भी इस तरीके से एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। डाल दिया मैंने काला नमक, काली मिर्च पाउडर। तो आप भी बनाएं और खांसी अपनी ठीक करें। तो राधे राधे। मेरी वीडियो आपको कैसी लगी लाइक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। राधे राधे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।